وبما أني قادري أقول أدرك عبدك جيلاني أدرك عبدك جيلاني. الحمد لله الحمد لله الذي يبدع الأفلاك والأرضين والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والطين وعلى آله الطيبين وأصحابه المطهرين وعلماء ملته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. منبر پاک پر جلوہ فرما علماء ذوی الاحترام ائمہ اعظام طلبہ علوم نبوت حاضرین باوقار السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. سے پہلے مصطفیٰ جان رحمت سروری کائنات فخر موجودات علیہ التحیت و ثنا کی بارگاہ قدس میں درود و سلام کا نذران عقیدت پیش کریں اور پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم و آلہ کرام اجمعین. رفیقان محترم، اللہ رب العزت کا بے پناہ کرم اور اس کا فضل و احسان ہے کہ اس نے ہمیں اور آپ کو انسان بنایا، اور صرف انسان ہی نہیں قرآن کریم کے فرمان کے مطابق خوبصورت انسان بنایا. اللہ جل مجدہ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، بلا شبہ ہم نے انسان کو سب سے بہترین قوام اور حقیقت کے ساتھ پیدا کیا، خوبصورت انسان بنایا، اور صرف خوبصورتی ہی نہیں دی بلکہ بزرگی اور کرامت بھی عطا فرمائی. قرآن کریم ارشاد فرماتا ہے لقد کرمنا بنی آدم، ہم نے انسان کو کرامت اور بزرگی دی ہے، بڑائی عطا کی ہے. فطرت کے اعتبار سے انسان شرافت والا بنا کے بھیجا گیا ہے، اس نے ہمیں انسان بنایا، خوبصورت انسان بنایا. آپ خود اپنے چہرے مہرے پر غور کریں تو آپ کو اس کا احساس ہو ہی جائے گا. اس نے آپ کے چہرے میں جو چیزیں رکھی ہیں، جو چیزیں سیٹ کی ہیں، اگر یہ ترتیب بگڑ جائے، ناک میں دو سوراخ ہیں، اگر ایک سوراخ ہو، آنکھ اس نے یہاں سیٹ کی ہے اگر یہ پیشانی کے اوپر ہو جائے، ناک اس نے یہاں رکھی اگر یہ رخسار پر ہو جائے، ہونٹ اس نے یہاں سیٹ کیا ہے اگر ٹوڑی کے نیچے ہو جائے. آپ خود بتائیں انسان کیسا لگے گا؟ یہ انسان نہیں لگے گا، کچھ اور لگے گا. اس کا کرم ہے کہ اس نے ہمیں انسان بنایا اور خوبصورت انسان بنایا. لیکن کیا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ نے صرف اہل ایمان ہی کو یہ چہرہ مہرا دیا؟ کیا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ صرف ہم ہی کو اللہ نے ایسا بنایا؟ نہیں، دنیا میں جتنے انسان پائے جاتے ہیں سب اسی جغرافیے کے ہیں. جتنے انسان پائے جاتے ہیں چاہے وہ اللہ کو مانے یا نہ مانے، اللہ سب کو ایسے ہی بنا رہا ہے. سب کا چہرہ مورا، سب کے چہرے کا نقشہ ایسے ہی ہے. تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں کو صرف خوبرو بنایا، حسن اور خوبصورتی صرف اسی اس نے ہمیں کو دی. آپ یہ نہیں کہہ سکتے. دنیا کے اندر اس وقت تقریباً 7.25 ارب انسان آباد. پوری دنیا میں ایک سروے کے مطابق اس وقت
पौने आठ अरब इंसान हैं और पौने आठ अरब इंसान इसी जुग्राफिये के हैं, सब इसी नक्शे के हैं थोड़ी सी तब्दीली के साथ, और हर नक्शे में हर चेहरे में खुदा की कुदरत का अलग जलवा है जिसको इंसान समझ नहीं सकता। इस पौने आठ अरब आबादी में कुल पौने दो अरब वो हैं जो रसूल पाक का कलमा पढ़ते हैं, छह अरब इंसान इस वक्त ऐसे हैं जो हमारे नबी का कलमा नहीं पढ़ते, पौने दो अरब वो लोग हैं जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ते हैं, खुदा की वहदानियत का दावा करते हैं। अल्लाह का करम है कि उसने हमें पौने आठ अरब इंसानों में से मुंतखब किया, पौने दो अरब में रखा, और फिर ये जो पौने दो अरब इंसान कलमा पढ़ने वाले हैं इनमें से भी बेशुमार ऐसे लोग आपको मिलेंगे कि जिनका कलमा पढ़ना और ना पढ़ना दोनों बराबर है, जिनके कलमे का कोई एतबार नहीं है, इसलिए कि जिसको जैसे मानने का हक है अगर आदमी उसको वैसा न माने तो उसके मानने का कोई एतबार नहीं होता। मिसाल के तौर पर हजरत सैयद कैसर खालिद साहब दामाज़िल्लुल आली बड़ी शानदार खिताबत, बड़ी शानदार निकाबत करते हैं, शायरी शानदार करते हैं, हजरत मौलाना तशरीफ फरमा है निजामत उम्दा करते हैं, इंतजाम व इंसराम अच्छा करते हैं। मौलाना अफजाल बैठे हुए हैं, ये आपके सामने शानदार तरीके से बच्चों को पढ़ा लेते हैं। अब अगर कोई शख्स कहे मैं मानता हूं सैयद खालिद साहब को, सैयद साहब को मैं मानता हूं, लेकिन मुझे ये नहीं तस्लीम है कि वो जबान भी रखते हैं, वो तो गूंगे हैं, उनके पास आंख नहीं है, वो बड़े काले कलूटे हैं, बड़े पस्त कद हैं, नाटे कद के हैं, मानता हूं सैयद खालिद फिरदौसी साहब हैं, मगर वो ऐसे ऐसे हैं। तो आप मुझे बताइए कि वो सैयद साहब को मान रहे हैं या इनका इनकार कर रहे हैं। आप कहेंगे कि ये मान नहीं रहे हैं, ये तो हकीकत में इनकार कर रहे हैं, इसलिए कि जो सैयद साहब हैं वो तो जबान रखते हैं, अल्लाह ने उन्हें ये हुनर दिया है, वो ऐसे और ऐसे हैं, लेकिन आपने जब मानने के बावजूद इनकी खूबियों का इनकार कर दिया तो ये मानना नहीं है, ये हकीकत में इनकार करना है। अल्हम्दुलिल्लाह हम जिसे खुदा मानते हैं उसे हर ऐब से पाक मानते हैं, हम जिसका कलमा पढ़ते हैं उसके लिए ऐब मुहाल समझते हैं। आज बहुत सारे कलमा पढ़ने वाले कहते हैं कि खुदा भी झूठ बोल सकता है, अगर इंसान बोलता है तो खुदा क्यों नहीं बोल सकता। कलमा पढ़ने वालों की एक जमात पाई जाती है इस वक्त इसी दुनिया में जो ला इलाहा इल्लल्लाह का ऐलान करती है मगर उसके बावजूद खुदाए बंदे कुद्दूस की शान में गुस्ताखी करती है, गोया उसने इकरार तो किया अपनी जबान से मगर हकीकत में इनकार कर दिया। इसलिए कि खुदा वो है जो हर ऐब से पाक है, खुदा वो है जो मुहताज नहीं है, खुदा वो है कि जिसके अंदर कोई ऐब हो ही नहीं सकता है, खुदा वो है जो हर नक्स से पाक है, खुदा वो है जो कायनात में तसरुफ करता है, खुदा वो है कि जो जिसको चाहे अता कर दे कोई उस पर एतराज नहीं कर सकता है, मगर कलमा पढ़ने वालों की एक जमात खुदा की शान में गुस्ताखी करती है और कहती है कि खुदा झूठ बोल सकता है। कुरान करीम फरमा चुका खातमन नबीयीन रसूल पाक मोहम्मद अरबी आखिरी नबी है, अब कयामत तक कोई दूसरा नबी नहीं आ सकता, ये खुदा का ऐलान है, मगर इसके बरखिलाफ कुछ लोग कहते हैं कि खुदा दूसरा नबी भेज सकता है, गोया खुदा के कलाम का मजाक उड़ा रहे हैं, ऐसे लोग भी इसी दुनिया के अंदर पाए जाते हैं। मोहम्मद रसूलुल्लाह का कलमा पढ़ते हैं और कहेंगे अशहदु अन्न मोहम्मद रसूलुल्लाह, हम गवाही मैं गवाही देता हूं कि मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, मगर जिस मोहम्मद अरबी का हम कलमा पढ़ते हैं उस नबी का कलमा पढ़ने का वो दावा तो करते हैं मगर
उस नबी की शान में तौहीन करते हैं। अल्लाह ने उस नबी को ऐसा बनाया कि उस जैसा पूरी कायनात में कोई हो नहीं सकता है। हजरत सैयदना जिब्रील अलैहिस्सलातु तस्लीम ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिरी दी। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जिब्रील से इरशाद फरमाया, जिब्रील तुमने सैर की है कायनात की, ये तो बताओ कि क्या तुमने मुझ जैसा भी किसी को देखा। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु तस्लीम ने रसूल पाक से अर्ज की, या रसूल अल्लाह कल्लबतुल अर्द मशारिकहा व मगारिबहा, मैंने जमीन को उलट पलट करके देखा, मशरिक व मगरिब को देखा, पूरी कायनात को देखा, लेकिन लम अरा मिथ अफजल मिन मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने किसी को मुहम्मद अरबी से बेहतर इस कायनात में नहीं देखा है। इमाम अहमद रजा फाजिल बरेली भी फरमाते हैं, यही बोले सिदरा वाले, चमने जहां के थाले सभी मैंने छान डाले, तेरे पाए का न पाया, तुझे एक ने एक बनाया, तुझे एक ने एक बनाया। तो हमारा अकीदा यह है कि बिला शुबा मुहम्मद अरबी अल्लाह के रसूल है, मगर वो मोहताज नहीं है, वो मजबूर नहीं है, वो बेदस्तो पा नहीं है, बल्कि उनकी शान यह है, उनका मकाम यह है कि हाथ जिस समत उठा बनी कर दिया, मौजे बहरे सखावत पे लाखों सलाम। वो सिर्फ ईमान ही नहीं देते हैं, बल्कि कायनात की जो चीज जिसे चाहिए उन्हीं के दर से मिलेगी, इसलिए कि वो फरमा चुके हैं, इन्नमा अना कासिम वल्लाहु युती, देता खुदा है मगर तकसीम मैं करता हूँ। खुदा सब देता है, इस पर हमारा ईमान है, तो मुस्तफा सब बांटते हैं, इस पर हमारा ईमान है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, रजाए मुस्तफा कॉन्फ्रेंस, हुजूर ताजुल फुकहा अल्लामा मुफ्ती अख्तर हुसैन साहब कुबिला अलीमी। आज से तकरीबन 700-800 साल पहले के एक बुजुर्ग गुजरे हैं जो बहुत शानदार नाते मुस्तफा लिखते थे, रजाए मुस्तफा में जो अपने आप को खो चुके थे, रजाए मुस्तफा हासिल करने के लिए जो नबी की बारगाह में अपना नजराने मोहब्बत पेश करते हैं और अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह व कुल्लुहुम मिन रसूलिल्लाह मुल्तमिसुन गर्फम मिनल बहरी औ रशफम मिनद दियमी। हजरत इमाम बुसीरी फरमाते हैं, या रसूल अल्लाह अब तक जितने नबी और रसूल आए दुनिया में, जितने पैगंबर पैदा हुए, जितने रसूल दुनिया में आए, ऐ मेरे मुस्तफा सब आप ही के दरियाए करम से पानी पीते हैं, गोया जिसको जो मिल रहा है वो मुस्तफा जाने रहमत के तवस्सुल से मिल रहा है। और यही बात मुजद्दिद दीनो मिल्लत भी अर्ज करते हैं, ला रब्बिल अर्श, जिसको जो मिला उनसे मिला, बत्ती है कौनैन में नेमत रसूलुल्लाह की। तो हमने नबी का कलमा पढ़ा, मगर हमने उन्हें मजबूर नहीं कहा है, हमने उन्हें मुख्तार माना है, हमने उन्हें मालिके कुल माना है। इस कायनात में उन जैसा कोई हो नहीं सकता है, मगर इसी दुनिया में कलमा पढ़ने वालों की एक जमात कहती है कि नबी को तो पीठ पीछे की भी खबर नहीं है, नबी का इल्म बहुत मुख्तसर है। मगर बरेली के इमाम अहमद रजा बताते हैं कि और कोई गैब क्या तुमसे नेहा हो भला, जब ना खुदा ही छुपा तुम पे करोड़ों दरोर, कहने वाला अपनी जबान से कह रहा है और अपने कलम से लिख रहा है कि जिसका नाम मोहम्मद या अली है वो किसी चीज का मालिक और मुख्तार नहीं है। मगर बरेली के हुजूर ताजुशरिया दुनिया वालों को पैगाम दे रहे हैं, नबी को मजबूर मत कहो, नबी मुख्तार कुल है, जिसको जो चाहे अता कर दे, जमीन को आसमा कर दे, सुरैया को सरा कर दे। कलमा पढ़ने वाला नबी का कलमा पढ़ता है और कहता है, या रसूल अल्लाह मत कहो वरना शिर्क हो जाएगा। मगर बरेली के इमाम अहमद रजा कहते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुकारना ये शिर्क नहीं है, बल्कि रब की दी हुई ताकत से वो हर पुकारने वाले की मदद को पहुंच जाया करते हैं, वल्लाह वो सुन लेंगे, फरियाद को पहुंचेंगे। इतना भी तो हो कोई जो आह करे दिल से, इतना भी तो हो कोई जो आह करे दिल से। कहने वाला नबी का कलमा पढ़ने के बाद कहता है, नबी
तो जमीन में जब गए तो मुर्दा हो गए, माज़ल्लाह रब्बिल आलमीन। जबकि रसूल पाक ने खुद इरशाद फरमाया, एक नहीं मुतअद्दिद कुतुबे हदीस में यह हदीस मरवी है, सहाय सिता छह हदीस की अहम किताबें मानी जाती हैं, उन बास किताबों में यह हदीस है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह हर्रम अलल अर्ध अन ताकुल अजसाद अल अंबिया फनबीयुल्लाह हय्युन युरज़क। बिला शुबहा अल्लाह ने जमीन पर हराम फरमा दिया है कि वो किसी नबी के जिस्म को खाए, तो हर नबी कब्र में जिंदा है। ये मेरे मुस्तफा इरशाद फरमाते हैं, हर नबी कब्र के अंदर जिंदा है, मगर कलमा पढ़ करके गरोह कहता है कि नबी तो माज़अल्लाह मरकर मिट्टी में मिल गए। और इमाम अहमद रजा कहते हैं, तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, मेरी चश्मे आलम से छिप जाने वाले तो कलमा पढ़ने वाले पौने दो अरब पाए जाते हैं, मगर अहले सुन्नत बहुत खुशनसीब हैं कि कलमा जिस तरह से पढ़ना चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह वो हम पढ़ते हैं। बात समझ में आ रही है? अल्लाह का करम है कि उसने हमें इंसान बनाया और खूबसूरत इंसान बनाया, और उसी के साथ साथ कुछ ऐसी खूबियां बख्शी हैं कि जिनको देख करके बहुत सारे लोग ललचा जाते हैं। हुजूर फकीह मिल्लत मुफ्ती जलालुद्दीन अहमद अमजदी नव्वर अल्लाह मरकदहू ने एक मौके पर इस फकीर से इरशाद फरमाया, फकीर पर बुजुर्गों का बेपनाह करम है, मेरे अहबाब भी मुझ पे बहुत करम करते हैं, मुआसिर किसी के बारे में तारीफी जुमला बोलना बहुत अपने लिए नागवार समझता है, मगर ये सैयद साहब वो नकीबे इजलास हैं कि सिर्फ आप ही के दरमियान नहीं, गायबाना तौर पर भी अपनी मोहब्बतों से नवाजा करते हैं। तो मुआसिर किसी को कुछ कह दे तो ये बहुत बड़ी बात होती है। मुझे तो अपने बुजुर्गों की बेशुमार इनायतें मिली हैं और ऐसे ऐसे नूरु नाला नूर चेहरे के मैंने ज़ियारत की है कि आज तक उनका जलवा मेरी निगाहों में गर्दिश कर रहा है। हुजूर फकीह मिल्लत बड़ी मायनात शख्सियत गुजरी है हिंदुस्तान की, एक मौके पर मैं उनकी खिदमत में हाजिर था। अभी सैयद साहब ने नाम लिया शादाब सल्लमहू का, मौलाना फरहान सल्लमहू के जो वालिदे गिरामी हैं, बहुत बड़े आलिम है, खतीब हिंदुस्तान हजरत अल्लामा मौलाना मोहम्मद कमाल अख्तर बुरहानी साहब दामा ज़िल्लुल आली, इत्तेफाक से वो भी मेरे साथ में थे। हुजूर फकीह मिल्लत के इंतकाल से 15 दिन पहले की ये बात है। हुजूर फकीह मिल्लत बहुत सारी नसीहत की बातें बता रहे थे और उसी दरमियान आपने मुझसे इरशाद फरमाया, मौलाना बड़ा तारीखी जुमला है जो हजरत ने इरशाद फरमाया था, मौलाना कोढ़ी से कोई नहीं जलता, हुस्न वाले से ही लोग जलते हैं। कोढ़ी से कोई नहीं जलता, हुस्न वाले से ही लोग जलते हैं, और जिसके अंदर जितना ज्यादा हुस्न होता है उसे जलने वाले भी ज्यादा पाए जाते हैं। और फिर आगे इरशाद फरमाते हैं, आप नजर उठा करके देख लीजिए कि इस दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा हुस्न और कमाल अल्लाह ने मेरे नबी को अता फरमाया, तो जलने वाले भी उन्हीं से दुनिया में ज्यादा पाए जाते हैं। और फिर आपने एक एक करके नाम लेकर के बताया कि अगर वो न जलता तो नबी की शान में गुस्ताखी न करता, वो न जलता तो नबी की शान में गुस्ताखी न करता। हम अहले सुन्नत की खुसूसियत है, रब का हम पर करम है कि हम नबी से जलते नहीं हैं, बल्कि नबी पर अपनी जान को कुर्बान करते हैं। और ये कहते हैं कि हक तो ये है कि हक अदा ना हुआ, और मुफ्ती आदम फरमाते हैं, ये एक जान क्या है अगर हो करोड़ों तेरे नाम पे सबको वारा करूं मैं। ये सिर्फ अहले सुन्नत की खुसूसियत है कि वो रजाए मुस्तफा के लिए अपने तन मन धन की बाजी लगा करके भी ये कहते हैं कि हक तो ये है कि हक अदा ना हुआ। अल्लाह ने हमें इंसान बनाया, खूबसूरत इंसान बनाया, मगर उसी के साथ साथ एक बड़ी अहम खूबी अता की है। वो खूबी क्या है कि उसने हमें इंसानियत भी अता की है। अब आप कहेंगे कि ये इंसानियत क्या चीज है, उसको तमसील से मैं समझा करके अपनी गुफ्तगु खत्म करूंगा, बहुत तेजी से वक्त गुजर रहा है, मुझे अगला सफर करके अभी कहीं और जाना है। हजरत वाला की नवाजिश करम फरमाइए, मेरे तलामजा जो बार बार यहाँ पर आने के लिए इतना इसरार करते रहे कि मजबूरन आपके दरमियान इस वक्त मुझे आना पड़ा है। इंसान और चीज है और इंसानियत और चीज है, दोनों में फर्क होता है। और इसको समझने के लिए किसी मंतकी
और फलसफी के दरबार में आपको जाने की जरूरत नहीं है। यहाँ अगरचे जितने उलमा बैठे ये सब मंतिको फलसफा पढ़ करके आते हैं। कल मैं कलकत्ते में था, नौजवानों की एक टीम मेरे पास आ गई, वो अपना सवाल मेरे सामने रखने। कॉलेज में पढ़ने वाले बच्चों के जहन को इस वक्त ज्यादा मसमूम किया जा रहा है, उनके जहनों को शक और तरद्दुद का शिकार बनाया जा रहा है। और आदमी जब शक में मुब्तला हो जाता है तो उसे चैन नहीं मिलता है। शक और यकीन अलग अलग चीज है। अल्हम्दुलिल्लाह हम यकीन के उजाले में रहते हैं, इसलिए हमारा दिल बहुत ही मुतमईन रहता है। तो शकूक व शुबहात के बादल लोगों के ऊपर छाने के लिए बहुत सारे लोग इस वक्त तहरीकें चला रहे हैं। मैं समझा कि कोई पर्चा आ गया है। दरूद शरीफ पढ़ ले। अल्लाहुम्म सल्ले अला सैयदना व मौलाना मुहम्मद इब्न मादनी जूद वल करम व आलिल किराम अजमईन। उन्होंने मुझसे कई सवालात ऐसे किए कि जो कॉलेज के पढ़ने वाले बच्चे उमूमन किया करते हैं। मैंने उनके सवालों का जवाब दिया तो उनके चेहरे खिल उठे और उन्होंने कहा, हजरत एक साहब तो बोल पड़े कि अगर आप इस तरीके से कौम के सामने ये सवालों का इन सवालों का जवाब रखेंगे तो बहुत हद तक लोगों के जहन साफ हो सकते हैं, शकूक व शुबहात दूर हो सकते हैं। ये सब पढ़ते हैं। एक साहब ने उसमें सवाल किया कि हजरत क्या वजह है कि मदरसे में असरी तालीम नहीं दी जाती है। असरी तालीम का माना होता है दुनियावी तालीम, जमाने में जो कुछ चल रहा उसके मुताबिक तालीम देना। हमने कहा आप असरी तालीम से क्या मुराद ले रहे हैं? तो अब मेरा मुंह तकने लगे। हमने कहा शायद आपको मालूम नहीं है कि अल्हम्दुलिल्लाह जब से इस्लाम आया है उसी वक्त से असरी तालीम लेकर के आया है। आप अगर तारीख पढ़ना चाहते हैं तो उठा करके पढ़ लीजिए, आपको पता चल जाएगा। इकरा पहला पैगाम खुदा की तरफ से जो कौम को दिया गया है वो पढ़ने का, मगर इसमें कोई कैद नहीं है कि कौन सी तालीम हासिल करो। मेरे मुस्तफा तो हर तालीम लेकर के आए थे, दुनिया की भी तालीम लेकर के आए थे, दीन की भी तालीम लेकर के आए थे। कौन कहता है कि रसूल पाक असली तालीम नहीं रखते थे? इतने लोग बैठे हुए हैं, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, सबके सब अपने आप को आदमी कह रहे हैं, चाहे मोमिन हो चाहे गैर मोमिन हो, सब अपने आप को आदमी कहते हैं। अगर कोई गैर मुस्लिम है तो वो भी कहता मैं आदमी हूं। उनसे जरा पूछ लीजिए कि ये आदमी क्या है। बहुत सारे लोग, अब तो डार्विन का नजरिया खत्म हो चुका है, उसके मानने वाले मौजूद नहीं है, मगर वो भी एक इंसान था, अपने आप को आदमी कहलाता था। आदमी का मतलब होता आदम वाला, जैसे देहलवी का मतलब होता है देहली वाला, फिरदौसी का मतलब होता है फिरदौस वाला, रज़वी का मतलब होता है रज़ा वाला, कादरी का मतलब होता है शेख अब्दुल कादिर जिलानी वाला, ऐसे आदमी का मतलब होता है आदम वाला। गोया डार्विन जो कहता था कि इंसान पहले बंदर था, बंदर से इंसान बना, तरक्की करते करते इंसान बना, वो भी दबे लफ्जों में ये कहता था कि मैं भी आदमी हूं, तो गोया मैं भी हजरत आदम से निस्बत रखता हूं। हर शख्स अपने आप को आदमी कहता है, गोया हजरत आदम की औलाद से होने का इकरार करता है। आपको मालूम है आज दुनिया में जो मुख्तलिफ ज़बानें पाई जाती हैं, जो मुख्तलिफ लैंग्वेज में लोग बोलते हैं, इंग्लिश हो, उर्दू हो, जर्मनी हो, मलयालम, अपने हिंदुस्तान में नोट पर तो 13-14 जबान लिखी रहती है, मगर ऐसे आप देखिए तो तजिया निगार ये बताते हैं हर 50 किलोमीटर के बाद बोलने वालों की जबान में फर्क आ जाता है। बंगाल से लेकर के दिल्ली तक का सर्वे अगर कर डालिए तो आपको 50 जबानें वहां से यहां तक लोगों के मिल जाएंगी, और पूरी दुनिया में तो न जाने कितनी जबानें हैं, लेकिन आपके बाप बाप हमारे बाप पूरी कायनात के इंसानों के बाप हजरत आदम अली सलात व तस्लीम को जानते हैं कितनी जबानों का अल्लाह ने इल्म दिया था, उन्हें कितनी जबानें मालूम थी। आज लोग कहते हैं कि इस जबान को फला ने ईजाद किया है, ये जबान फला जगह से पैदा हुई है, इतनी जबानें दुनिया में बोली जा रही हैं। इन सारी जबानों का इल्म अल्लाह ने हजरत आदम को अता फरमाया था। हजरत आदम अली सलाम को 7 लाख जबानों का इल्म था, एक दो नहीं 7 लाख जबानों का इल्म अल्लाह ने हजरत आदम को दिया था। इसीलिए उनकी नस्लों में मुख्तलिफ जबानें पाई जाती हैं। ये सब वरासत है हजरत आदम अली सलाम की, जो उनकी नस्लों में मुंतकिल होती चली आई है। कौन कहता है कि इस्लाम के पैगंबर दुनियावी और असली तालीम नहीं रखते थे? कायनात का कोई इल्म ऐसा नहीं जो अल्लाह ने मुस्तफा को ना अता किया हो। कुरान करीम इरशाद फरमाता है वअल्लमका मा लम तकुन तअलम वकान फज़लुल्लाहि अलैका अज़ीमा, ऐ मेरे महबूब जो नहीं जानते थे अल्लाह
अल्लाह ने तुम्हें सब इल्म अता कर दिया है और अल्लाह का तुम पर बहुत बड़ा फजल है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मानने वालों को इल्म की तरगीब जब दी तो फरमाया तलबुल इल्म फरीदा अला कुल मुस्लिम, इल्म हासिल करना हर मुसलमान पर फर्ज है। इमाम अहमद रजा फाजिल बरेलवी रजी अल्लाह तबारक व तआला अनहु फतावा रज़विया में एक जगह इरशाद फरमाते हैं कि अगर कोई इंग्लिश इसलिए सीखता है कि मैं गैरों में तबलीग इस्लाम करूंगा और जो दूसरे लोग इस्लाम पर एतराज करते हैं मैं उनका दिफा करूंगा, उनका डिफेंस करूंगा, उनका जवाब दूंगा। आला हजरत फरमाते हैं इंग्लिश इस नियत से अगर कोई सीखेगा तो सवाब पाएगा। किसने कह दिया कि असली तालीम इनके पास नहीं है? लॉजिक ये पढ़ते हैं, मंतिक ये पढ़ते हैं, फलसफा ये पढ़ते हैं, मुल्ला हसन जैसी मुश्किल किताब ये बैठ करके हल करते हैं, हिदायतुल हिकमत और शरह हिदायतुल हिकमत जैसी मार्कतुल आरा किताबों का दर्स ये देते हैं, ये असली तालीम नहीं है और क्या है। जब मैंने उसको समझाया तो वो मुझे तकता रहा, बात जरा दूर चली जाएगी, वक्त बहुत कम है। हम इंसान हैं तो अल्लाह ने हमें इंसान भी बनाया और इंसानियत वाला भी बनाया है, दोनों में फर्क क्या है? बात यहीं से चली थी। इसको समझने के लिए आपको ज्यादा मंतकी और फलसफी बनने की जरूरत नहीं है। अगर एक औरत मौजूद है, बूढ़ी हो चुकी है, ज़ईफ़ा है, कमजोर है और बेटी उसको गाली दे, मारे, डंडा उठाए, उसकी नाफरमानी करे, समाज सोसाइटी में कहा जाएगा इसके अंदर इंसानियत आ गया? बाप बोलिए क्या है आप तो माशाल्लाह। मैंने पहले ही कहा था कि फलसफा समझने की जरूरत नहीं है, आप खुद ही समझ जाएंगे कि इंसान और इंसानियत में फर्क होता है। इसको समझने के लिए किसी दरसगाह में और जाने की जरूरत नहीं है। अगर कोई बेटी अपनी माँ को गाली दे, डंडा उठाए, उसे मारे, मुआशरा कहता है इसके अंदर इंसानियत नहीं है। अगर बेटा अपने बाप की नाफरमानी करे, अगर बेटा अपने बाप को गाली दे, बेटा अपने बाप को बुढ़ापे में उठा करके रोड पर फेंक दे, सराय खाने में ले जा करके डाल दे। अब तो यूरोपियन तहजीब ने जल्दी जल्दी हिंदुस्तान में भी अपना पैर फैला लिया है। यहाँ भी मैंने सुना है कि कुछ ऐसे मकानात बना दिए जा रहे हैं कि बाप अगर बूढ़ा हो गया तो ले जाओ वहाँ रख दो, वहाँ तुम खर्च देते रहो, उसकी परवरिश होती रहेगी और मर जाएगा तो उसको जहाँ पहुँचाना है लोग पहुँचा देंगे। अगर बेटा अपने बाप को गाली देता है, मारता है, तो आप कहेंगे इसके अंदर इंसानियत नहीं है। मैं नहीं बोल रहा हूं, आप ही बोल रहे हैं और अपनी जगह पर आप इतनी संजीदगी से बैठे हुए कि मुझे अच्छा लग रहा है कि अब हजरत सैयद साहब को आपके लिए कोशिश नहीं करनी पड़ रही है कि आप जाइएगा नहीं, आप जाना चाहें तो जा सकते। ये कह रहे हैं जाइएगा नहीं, मैं कह रहूंगा जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं, इसलिए कि हमारे यहाँ देहात में कहा जाता है कि बांधने से बाजार बैल का नहीं लगता है, मान ना मान मैं तेरा मेहमान कहने से काम नहीं चलता है। ये तो अपने नसीबे की बात होती है कि जिसे चाहा अपना बना लिया, जिसे चाहा दर पे भुला लिया। ये बड़े कर्म के हैं फैसले, ये बड़े नसीब की बात है। हज़रत मुस्तफा इदारे की तरफ से उलमा का ये जम्मे गफीर जो यहाँ पर मौजूद है, जानते हैं इन्हीं के दम कदम से ईमान की रौनक हिंदुस्तान में पाई जाती है। और मेरे आला हजरत ने 1000 किताब लिख करके पूरी दुनिया को हिंदुस्तान के मानने पर मजबूर कर दिया है। दुनिया के जिस मुल्क में जाइए, अगर आपने खड़े होकर के या नबी और मुस्तफा जान रहमत पढ़ना शुरू कर दिया, आपको कहने की जरूरत नहीं पड़ेगी, लोग कह देंगे ये बरेलवी आ गया है। गोया बरेली शहर हिंदुस्तान का ऐसा पाकीदा शहर हो गया है, एक इमाम अहमद रजा ने बरेली को पूरी दुनिया में ऐसा मुतारफ और मशहूर कर दिया है कि हिंदुस्तान का सर पूरी दुनिया में फख्र से ऊंचा हो गया है। लोग मुखालफत करें, सियासी एतबार से मुखालफत कर सकते हैं, मगर उन्हें मानना पड़ेगा तो इमाम अहमद रजा के इल्मी जाहो जलाल। आप खुद देख लीजिए पूरी दुनिया में। तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, बात पे बात निकल आएगी तो बात दूर चली जाएगी। अगर बेटा अपने बाप को मारे तो समाज कहेगा इसके अंदर इंसानियत नहीं है। तो इसका मतलब यह हुआ कि आप भी समझते हैं इंसान और चीज है। जाहिर सी बात है जिसे आप कह रहे हैं इसके अंदर इंसानियत नहीं है वो भी तो इंसान ही है, मगर आप कहते हैं इसके अंदर इंसानियत नहीं है, बोलते हैं आप। बात समझ में आ रही है?
मैंने पहले ही कहा था कि इंसान और इंसानियत के फर्क को समझने के लिए आपको किसी बड़ी दरसगाह में जाने की जरूरत नहीं है। लेकिन याद रखिएगा, बड़ी दरसगाह में जाने की जरूरत तो नहीं है, मगर उलमा से बेनियाज होना हलाकतों बर्बादी का सबब है। इसलिए सच्चे उलमा के दामन से वाबस्ता रहिएगा ताकि आपका ईमान सलामत रहे। इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर जो तहरीकात चल रही हैं, अगर आपने होशमंदी से काम नहीं लिया तो कोई ईमान उचक ले जाएगा और आपको उसकी कभी फिक्र खबर भी नहीं होने पाएगी। इसीलिए इमाम अहमद रजा ने फरमाया था, सोना जंगल रात धेरी, छाई बदली काली है, सोने वालों जागते रहियो, चोरों की रखवाली है। आंख से काजल साफ चोरा ले, यहाँ वो चोर भला के हैं, तेरी गठरी ताकी है और तूने नींद निकाली है। मैं ये अर्ज कर रहा था कि अगर कोई बेटा अपने बाप को मारे गाली दे, समाज कहेगा इसके अंदर इंसानियत नहीं है। बेटी अगर अपनी माँ को गाली दे, मुआशरा कहेगा इसके अंदर इंसानियत नहीं है। और ऊपर तक चले जाइए, अगर शागिर्द अपने उस्ताद पर लाठी उठाए तो मुआशरा कहेगा इसके अंदर इंसानियत नहीं है। अगर मुरीद बिला वजह शरई अपने पीर की मुखालफत करे, गाली दे, मुआशरा कहेगा कि इसके अंदर इंसानियत नहीं है। आप भी इसको समझ चुके हैं, तो अब मैं आपसे अर्ज करूंगा, क्या दुनिया के अंदर जितने इंसान पाए जाते हैं सबके अंदर इंसानियत भी पाई जाती है? क्या आप इसका दावा कर सकते हैं? अगर सबके अंदर इंसानियत होती तो आज दुनिया का नक्शा कुछ और होता। अगर सबके अंदर इंसानियत होती तो पूरी दुनिया के अंदर अमन अमान होता। अगर सबके अंदर इंसानियत होती तो कत्लो गारत गरी का बाजार गर्म नहीं होता। बच्चों को यतीम न किया जाता, आबादियों को तबाह बर्बाद न किया जाता, बमों के जरिया आबादियों को उड़ाया न जाता। अगर सबके अंदर इंसानियत होती तो कानून बनाने की जरूरत क्या थी? अगर सबके अंदर इंसानियत होती तो पुलिस महकमा कायम करने की क्या जरूरत होती? अगर सबके अंदर इंसानियत होती तो ये जगह जगह रेड और ग्रीन जो लाइट लगा करके आपको पाबंद किया जा रहा है, इसकी क्या जरूरत होती? किसी कानून की कोई जरूरत ही नहीं होती। इसका मतलब यह है कि इंसान तो सब हैं, मगर इंसानियत सबके अंदर, ये मैं नहीं कह रहा हूं, इसलिए नहीं आप कह रहे हैं, मैं अगर कह दूं और हमारे हजरते वाला नाराज हो जाएं तो हम कैसे इनको मनाएंगे थोड़े से वक्त में। इसलिए आप कहिए, आप निपट लीजिएगा, और ऐसे नहीं निपटिएगा कि झगड़ा कीजिएगा, बल्कि निपटिएगा तो उलमा की बारगाह में मुअद्दब होकर अपनी गुजारिश कीजिएगा। कभी इनकी बारगाह में मुजादलाना मुनाजराना अंदाज लेकर के मत जाइएगा। मुझे इस पर भी एक बात याद आ गई, बात फिर निकल जाएगी और बात लंबी होती जा रही है। देखिए तकरीबन पौन घंटा हो गया आपसे मुझे गुफ्तगू करते हुए, बड़ी तेजी से वक्त गुजर रहा है। बराव शरीफ बहुत बड़ा इदारा है, ये मौलाना मोहम्मद अली फैजी साहब जो अभी आपको नात मुस्तफ़ा से महजूज कर रहे थे, ये उस इदारे के पूरे डिक्ट वहाँ पड़े हुए हैं। फैजुर रसूल बराव शरीफ बहुत बड़ा जमात अहले सुन्नत का इदारा है, उसके फाउंडर्स बानी शुएबुल अलिया हजरत सूफी यार अली शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह हैं। जब वो बाहयात थे, आज से तकरीबन 60-65-70 साल पहले का ये वाकया है, जब वो बाहयात थे तब का ये वाकया है कि वो अपने तकवा अपनी परहेजगारी की वजह से दुनिया हिंदुस्तान में बहुत मशहूर थे। सुल्तानुल वाइजीन अल्लामा अब्दुल मुस्तफ़ा आदमी रहमतुल्लाह ताला अलैह, जिनकी बहुत सारी किताबें लोग पढ़ते पढ़ाते हैं, ख़वातीन के लिए बड़ी अजीम किताब उन्होंने लिखी है जन्नती जेवर, वो अल्लामा अब्दुल मुस्तफ़ा आजमी रहमतुल्लाह अलैह हैं। वो तहरीर फरमाते हैं कि उन दिनों में भिमंडी में पढ़ाता था और बहुत मैंने नाम सुन रखा था शुएबुल औलिया का, दिल में ख्वाहिश थी तमन्ना थी कि मैं उनकी ज्यारत करूँ, उनसे मुलाकात करूं। मुझे मेरे मानने वालों ने खबर दी कि वो कुरला बॉम्बे में ठहरे हुए हैं। मैंने प्लान बनाया अपने चंद अहबाब को लेकर, मैं कुरला बॉम्बे पहुंच गया जहां पे हजरत का कयाम था। जब मैं उनके घर गया तो मालूम हुआ कि हजरत आराम कर रहे हैं, तबीयत कुछ अलील है, तो साहिब खाना ने मुझसे कहा तशरीफ रखिए, अभी कुछ देर के बाद हजरत से मैं मुलाकात करा दूंगा। चुनांचे हजरत जब बेदार हुए, अल्लामा आजमी साहब तहरीर फरमाते हैं कि मैं जब अंदर कमरे में गया तो हजरत लेटे हुए थे, लेकिन जो ही उन्होंने मुझको देखा तो वो खड़े होने लगे। मैंने कहा हजरत आप लेटे रहिए, हम यूं ही आपसे मुसाफा कर लेंगे, आप खड़े होने की जहमत ना करें। मगर शुएबुल औलिया रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया नहीं, मैं आपसे खड़े होकर के मुसाफा करूंगा। चुनांची उसी हालत में, बीमारी की हालत में खड़े हुए मुसाफा किया, फिर बैठ गए और फरमाया मौलाना
हम समझते हैं कि आपका मकाम क्या है, आपका रुतबा क्या है, उलमाए दीन की हैसियत, उनकी कदर व मंजिलत क्या है, वो हम समझते हैं। आप तो बहुत बड़े आलिम हैं, आपसे मैं क्या अर्ज करूं, लेकिन इतना जरूर कहूंगा कि जब हजरत ईसा अलैहि सलाम हजरत मूसा अलैहि सलाम इस दुनिया में तशरीफ लाए, उनके मानने वालों की एक तादाद हो गई, लेकिन जब वो दुनिया से तशरीफ ले गए तो उनके मानने वालों ने कुछ ही अरसे के बाद उनकी तालीम को बदल डाला, उनकी तालीम को मस कर डाला। हजरत ईसा अलैहि सलाम दुनिया में तशरीफ लाए और लाने के बाद लोगों को अपने दीन की उन्होंने तालीम दी, प्यारी प्यारी बातें बताई, उन्होंने अपने आप को खुदा का नबी बना करके पेश किया। लेकिन जब हजरत ईसा अलैहि सलाम दुनिया से तशरीफ ले गए तो कुछ ही दिनों के बाद उनके मानने वालों ने उनकी पाकीजा तालीम को बदल डाला, और इस तरह से बदल डाला कि वो नबी बन करके आए थे मगर उनके मानने वालों ने उन्हें खुदा बना लिया, उनकी माँ को खुदा की बीवी कह डाला और तीन खुदा के कायल हो गए और उनकी पूरी तालीम को उन्होंने बर्बाद कर डाला। कुछ ही अरसे में उन्होंने अपने नबी की तालीम को बदल डाला मगर 1400 साल हो गए। हे कौले मोहम्मद कौले खुदा, फरमान न बदला जाएगा, बदलेगा जमाना लाख मगर कुरान न बदला जाएगा। 1400 साल हो गए मगर मुस्तफा की हदीस जैसे उस वक्त मौजूद थी आज भी मौजूद है, रसूल पाक का कानून अपनी असली शक्ल में आज भी पाया जा रहा है। ये किसकी मेहनत का नतीजा है, कौन सा तबका है कि जिसने इसको सहेज करके रखा है। अल्लामा आज़मी साहब तहरीर फरमाते हैं कि शुएबुल औलिया ने फरमाया कि ये उलमाए दीन की मेहनतों का नतीजा है कि 1400 साल गुजरने के बाद भी रसूल पाक की तालीम वैसी ही मौजूद है जैसे 1400 साल पहले मौजूद थी, उलमा की कोशिशों का ये नतीजा है। तो आपकी ताज़ीम दर हकीकत ये मुस्तफा जाने रहमत की ताज़ीम है, आपकी रजा हासिल करना ये दर हकीकत रजाए मुस्तफा है, इसलिए मैंने आपकी खड़े होकर के ताज़ीम की है कि आपकी ताज़ीम दर हकीकत प्यारे नबी की ताज़ीम है। इसलिए उलमा से जुड़े रहिएगा ताकि आपका ईमान सलामत रहे। आपने समझ लिया कि इंसान और है, इंसानियत और है। अगर कोई बाप की तौहीन करे, मुआशरा कहेगा तुम्हारे अंदर इंसानियत नहीं है। मुझे बताया जाए कि अगर माँ को गाली देने वाली बेटी, बाप को बुरा भला कहने वाला बेटा, उस्ताद को बुरा भला कहने वाला शागिर्द, अपने पीर की शान में गुस्ताखी करने वाला मुरीद अगर इंसान है और इंसानियत से बाहर है, तो जो उम्मती होकर के नबी की शान में तौहीन करे, भला कैसे वो इंसानियत वाला हो सकता है। इसलिए आप अपनी किस्मत पर नाज कीजिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें आपको अगर इंसान बनाया तो इंसानियत वाला भी बनाया, इसलिए कि हम जिस नबी का कलमा पढ़ते हैं उस नबी की शान में तौहीन नहीं करते हैं, बल्कि अपना सब कुछ उन पर कुर्बान करके भी ये कहते हैं हक तो ये है कि हक अदा ना हुआ। रसूल पाक का हम पर करम है कि अल्लाह ने रसूल पाक के तवस्सुल से हमें वो नेमत अता फरमाई है जो दुनिया में किसी को नहीं मिली है, ये उसका करम है। तो जब अल्लाह ने हम पर इतना करम फरमाया तो हमें भी कुछ करना चाहिए। कुरान करीम में है, सहाबा ने एक बार रसूल पाक से अर्ज की, या रसूल अल्लाह अगर हम खुदा को तलाशें तो खुदा कहाँ मिलेगा, खुदा कहाँ मिलेगा, उसको कहाँ हम जाके तलाशें। कुरान करीम की आयत करीमा नाजिल हुई, उसमें इरशाद फरमाया गया, ऐ मेरे महबूब आप कह दो अगर मेरा बंदा मुझे पुकारता है, मुझे बुलाता है, मुझसे मांगता है, फैनी करीब, मैं बहुत करीब हूं, वो जी वो दावत दाइजा दान, मैं अपने बंदे की पुकार का जवाब देता हूं जब वो मुझे पुकारता है। हदीस में फरमाया गया है कि अगर बंदा एक बार कहता या अल्लाह या रब ए मेरे परवरदिगार, बंदा एक बार अगर कहता है, हदीस पाक में है अल्लाह की रहमत उसकी तरफ 7 बार मुतवज्जे होकर के फरमाती है, लब्बैक या अबदी लब्बैक या अबदी लब्बैक या अबदी, ऐ मेरे बंदे मैं हाजिर हूं तुम मुझसे क्या मांगना चाहता है। 7 बार उधर से लब्बैक की आवाज आती है, वो इतना करीम है, वो इतना रहीम है, वो इतना करम फरमाने वाला है कि कोई ताकत ऐसी हो ही नहीं सकती है। 1000 उसकी ना फरमानिया
इनाप करते हैं, मगर वो अपनी रहमत का दरवाजा आप पर बंद नहीं करता है। वो ऐसा करीम है, ऐसा रहीम है कि हर लम्हा अपनी नेमतों से वो हमें नवाजता है। मगर आगे फरमाता है कि जब मैं तुम्हारी पुकार का जवाब देता हूं, तुम एक बार मुझे पुकारते हो तो मैं 7 बार अपनी रहमत को तुम्हारी तरफ मुतवज्जे कर देता हूं। फल युमिनू बी, तो अब तुम्हारा भी हक बनता है कि अगर मैं तुम्हारी पुकार पर जवाब देता हूं और तुम्हारी तरफ मेरी रहमत मुतवज्जे हो जाती है तो तुम भी तो मुझे मानो, तुम भी तो मेरी फरमा बरदारी करो। मैं जब तुम्हें हर दम नेमत अता करता हूं, हर लम्हा तुम्हें मैं नेमत दे रहा हूं, तो तुम भी तो मेरी कुछ मानो। जब तुम मेरा कहा मानोगे तो मैं अपनी मूसलाधार रहमतें तुम पर नाजिल कर दूंगा। फिर दुनिया की कोई ताकत तुम्हें जेर नहीं कर सकती है, और अगर कोई जेर करना चाहेगा तो माजी की तारीख पढ़ लेना। इन बदश रब्बिका लशदीद, मेरा ऐलान है, मेरी रहमत, मेरा गजब जब किसी पर नाजिल होता है तो दुनिया की कोई ताकत उसे बचा नहीं सकती है। तुम माजी की तारीख को पढ़ लेना। बड़ी ताकत और कुव्वत के साथ आया था नमरूद, मगर नमरूद का नामो निशान मिट गया और मेरे महबूब इब्राहिम का नाम पूरी दुनिया में लिया जा रहा है। तुम ये तारीख पढ़ लेना तो तुम्हें सुकून मिलेगा। तुम मेरी इताअत और फरमा बरदारी करो, मैं तुम्हें ऐसा कामयाब करूंगा कि दुनिया से जाने के बाद भी तुम्हारी अजमत का डंका बजवाऊंगा। इसी दिल्ली में आप देख लीजिए, एक तरफ मेरे महबूब इलाही का आस्थाना है और थोड़ी ही दूर पर हुमायूं का मकबरा है। इतने लोग यहाँ पर मौजूद हैं, क्या आप कह सकते हैं कि हम एक रोज गए हुए थे हुमायूं साहब के मकबरे में दामन फैलाकर कुछ मांगने के लिए कि आप हिंदुस्तान के बादशाह गुजरे हैं, हमको कुछ दे दीजिए। क्या आप में से आज तक कोई गया है? मेरे ख्याल से कोई नहीं मिलेगा, मगर थोड़ी ही दूर पर मेरे महबूब इलाही का आस्थाना है। जरा देख तो लीजिए, अमीर हो कि गरीब हो, फकीर हो कि वजीर हो, शहंशाह हो कि रियाया हो, हाकिम हो कि महकूम हो, राजा हो कि प्रजा हो, सब वहां पहुंच करके दामन फैलाते नजर आते हैं। ये वो कामयाबी है जो महबूब इलाही को रब ने अता फरमाई है। उनकी जिंदगी को अपनाओगे, खुदा आपको भी कामयाबियों से हमकनार फरमा देगा। कुरान करीम इरशाद फरमाता है, वमन युतिल्लाह व रसूला फकद फाज फौजन अजीमा, जिसने अल्लाह और रसूल की इताअत और फरमा बरदारी की वो मुकम्मल कामयाब हो गया। इसलिए मेरे भाइयों, चलते चलते मैं आपसे अर्ज करूंगा, ये इदारा कायम है मदरसा कादरिया रजाए मुस्तफ़ा, गोया रसूल पाक की रजा हासिल करने के लिए यहाँ तालीम दी जाती है, यहाँ की खाक से इंसान बनाए जाते हैं। मैं मदरसे के उनवान पर अगर बोलूँ तो अभी आपको कई घंटे तक बैठाए रह सकता हूँ, और उसकी अजमत का अगर मैं चर्चा करने लगूँ तो सुबह हो जाएगी, मगर मदरसे की अजमतों का चर्चा मैं बंद नहीं कर पाऊंगा, मैं उस तरफ नहीं जाना चाहता हूँ। मगर याद रखिए, ये मदारिस इस्लामिया इंसान को इंसानियत वाला बनाते हैं। यहां से आप प्यार, मोहब्बत, अमन, सुकून, सलीके की जिंदगी गुजारने का हुनर दिया जाता है, एक इंसान को शरीफ बनकर रहने का तरीका बताया जाता है। इसलिए आप अगर बंदे मोमिन हैं तो अपनी मोमिनाना शान के साथ रहिए, अल्लाह और रसूल की इताअत और फरमा बरदारी करते हुए रहिए। अल्लाह ने आपको अगर कलमा पढ़ने की तौफीक दी, अपना ईमान आपको अता किया, तो आप गैरों की तहजीब और कल्चर को अपना करके अपने ईमान को दुदला न करें, उस पे गर्दोगुबार ना आने दें। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, मन तशब्बह बिकौमिन फहुवा मिनहुम, जो किसी कौम के तरीके को इख्तियार करता है, कहीं ऐसा ना हो कि वो उसी में से हो जाए, उसी में उसको शुमार कर लिया जाए। आज बहुत सारे लोग इस तरह की हरकतें करते हैं कि उलमा को अपनी जबान से उनकी मजम्मत करनी पड़ती है, तो लोग कहते हैं उलमा ऐसा करते हैं, ऐसा करते हैं, वैसा करते हैं। उलमा आपको सिराते मुस्तकीम पर रखने की कोशिश करते हैं। नश्तर जो लगाता है वो दुश्मन नहीं होता। अगर किसी को फोड़ा हो गया है और डॉक्टर समझ रहा है कि इसे टेबलेट दिया जाएगा ठीक हो जाएगा, तो वो टेबलेट देगा। अगर वो समझेगा इसे कैप्सूल दिया जाए तो कैप्सूल देगा। अगर वो समझेगा कि इसे मरहम दिया जाए तो मरहम देगा। और अगर ये समझेगा कि इसे नश्तर लगाया जाए तो नश्तर लगाएगा। अगर ये समझा जाए इसका ऑपरेशन करना है तो ऑपरेशन करेगा। डॉक्टर समझता है कि मर्ज कैसे खत्म होगा। ये उलमा हकीकत में आपके लिए डॉक्टर है, मजहबी एतबार से ये समझते हैं कि बीमारी कैसे खत्म की जाएगी। इसलिए
अगर ये आपको दीन की बातें बताएं तो आप बुरा न माने बल्कि सिलेंडर हो करके दीन पर अमल करें, एक शरीफ इंसान बन करके रहें, अल्लाह की रहमतें आप पर झमाझम बरसती हुई नजर आएंगी। अल्लाह तबारक व तआला अपने हबीब के सदके में हम सबके ईमान की जान माल इज्जत आबरू की हिफाजत फरमाए, मुल्क में अमन अमान कायम फरमाए और नफा बख्श बनाए। हम जहां भी रहें नफा बख्श बन करके रहें, फायदा पहुंचाने वाला बन के रहें। मैं शुक्रगुजार हूं उलमाए किराम का और उनसे ज्यादा आपका कि आप रात की इस वक्त में ठंडक के मौसम में बैठे हुए गुफ्तगू सुन रहे हैं। बस आखिरी बात कि आप कहीं भी रहिए, दुनिया के किसी गोशे में रहिए, कहीं भी रहिए, मगर आप इस पर फख्र मत कीजिए कि हम डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, मास्टर हैं, प्रोफेसर हैं, आलिम हैं, नकीब हैं, नाजिम, शायर हैं, मुफ्ती हैं, फकीह हैं, हाफिज हैं, कारी हैं, मुहद्दिस हैं। इस पर नाज मत कीजिए, इसलिए कि दुनिया की हर कौम में डॉक्टर, हर कौम में मास्टर, हर कौम में इंजीनियर, अल्लाह ने हर कौम को डॉक्टर, इंजीनियर, प्रोफेसर, मास्टर दिया, मगर आपको जो दिया है उसको भी तो आप देखिए कि वो भी किसी के पास है कि नहीं है। माइक बहुत शानदार है, बहुत उम्दा है। फर्ज कीजिए इस पूरे एरिया में एक ही साहब के पास ऐसा माइक हो, एक ही साहब के पास। अब हमारे हजरते वाला गए माइक तय करने के लिए, अगर वो कुछ नखरे दिखाएं तो समझ में बात आती है और इनको सहना पड़ेगा कि भाई पूरे एरिया में एक ही अच्छा माइक है, एक ही अच्छा माइक है, तो कुछ ना कुछ तो सहना ही पड़ेगा। और अगर वो नखरे दिखाते हैं जाइए जाइए कहीं और देख लीजिए, तो वो भी समझ रहे हैं कि कहीं और है नहीं, आएंगे मेरे ही पास, वो भी ये समझ रहे हैं। तो इसका मतलब हुआ कि अगर एक ही साहब के पास कोई अच्छी चीज औरों के पास ना हो तो वो उस पर नाज करे तो समझ में बात आती है। लेकिन अगर ऐसा शानदार माइक पूरे एरिया में 25 लोगों के पास हो तो अगर ये नखरा दिखाएंगे, नाज करेंगे, तो जाने वाला कहेगा चलो तुम ही एक नहीं हो, बहुत सारे लोगों के पास है माइक। पता क्या चला कि जो चीज सबके पास होती है वो नाज नखरे की नहीं होती है, जो चीज सबके पास होती है वो घमंड और फख्र की नहीं होती है, जो किसी किसी के पास होती है वो नाज नखरे की चीज होती है। अल्लाह ताला ने हर कौम में डॉक्टर, इंजीनियर, मुहद्दिस, मुफस्सिर पैदा फरमाए, सबको अल्लाह ने, हर कौम को अल्लाह ने दिया है। मगर आप दिल से बताइएगा, पूरी दुनिया के अंदर गौसे आजम अल्लाह ने किसे अता किया है? पूरी दुनिया के अंदर हर कौम में आपको डॉक्टर, इंजीनियर, मास्टर मिल जाएंगे, अल्लाह ने हर कौम को दिया, मगर गौसे आजम सिर्फ सुन्नियों को अता किया है। पूरी दुनिया के अंदर हर कौम को अल्लाह ने इंजीनियर, डॉक्टर, मास्टर, प्रोफेसर दिया, मगर ख्वाजा गरी नवाज हम सुन्नियों को अता किया है, महबूब इलाही हम सुन्नियों को अता किया है, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी अल्लाह ने हमें अता किया है, नसीरुद्दीन चिराग देहली अल्लाह ने हमें अता किया है, हजरत सैयदना कलीमुल्लाह शाह जहानाबादी अल्लाह ने हमें अता किया है। पूरी दुनिया में किसी के पास इमाम अहमद रजा नहीं है, अल्लाह ने इमाम अहमद रजा दिया है तो हम सुन्नियों को दिया है। पूरी दुनिया में किसी के पास ताजु शरिया नहीं है, ताजु शरिया अल्लाह ने दिया तो हम सुन्नियों को अता किया। इसलिए हमको फख्र इस पर होना चाहिए कि अल्लाह ने हमारा रिश्ता अपने महबूबों से जोड़ रखा है। जो महबूबों से अपना रिश्ता जोड़ लेता है वो कभी टूटता नहीं है। आला हजरत फरमाते हैं, तेरे गुलामों का नक्शे कदम है राह खुदा, वो क्या बहक सके जो ये सुराग लेके चले। आप दुनिया के किसी गोशे में रहिए, आप शानदार डॉक्टर बनिए, इंजीनियर बनिए, प्रोफेसर बनिए, लायर बनिए, आलिम बनिए, मुफ्ती बनिए, फकीह बनिए, मुहद्दिस बनिए, सब बनिए, इसलिए कि कौम में सबकी जरूरत है। अगर हाफिज नहीं रहेंगे तो रमजान में तरावी कौन पढ़ाएगा? अगर कारी नहीं रहेंगे तो इस शानदार इजलास की इब्तिदा किरात से कौन करेगा? अगर मुहद्दिस नहीं रहेंगे तो रसूल पाक की हदीसें सुना करके आपके ईमान को ताजा कौन करेगा? अगर मुफस्सिर नहीं रहेंगे तो कुरान की प्यारी प्यारी तालीमात को आपके दिलों में कौन उतारेगा? अगर फकीह नहीं रहेंगे तो आपके उलझे हुए मसाइल को हल कौन करेगा? अगर नज़्म-ए-इजलास नहीं रहेंगे तो बताइए जलसे की
शानदार नकाबत करके रात के इस वक्त में रोकने का हुनर किसको आएगा? अगर इंजीनियर नहीं रहेंगे तो बताइए मुफ्त में मस्जिद और मदरसे का शानदार नक्शा कौन बनाएगा? अगर लार नहीं रहेंगे तो मुफ्त मुकदमा लड़ करके गरीबों को जेल की सलाखों से बाहर कौन लाएगा? अगर डॉक्टर नहीं रहेंगे तो गरीबों का मुफ्त इलाज कौन करेगा? आप सब बनिए। अगर सेठ नहीं रहेंगे तो रात के इस वक्त में शामियाना लगाने के लिए पैसा कहां से आएगा? अगर पैसे वाले नहीं रहेंगे तो बताइए ये इंतजाम कैसे होगा? ये सब जरूरी है, मगर याद रखिए जो सबसे ज्यादा जरूरी है वो डॉक्टर इकबाल की जबान में सुन लीजिए कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लोहो कलम तेरे हैं। दुनिया के किसी गोशे में रहिए मगर फख्र इस पर कीजिए कि हम रसूल पाक के वफादारों में हैं, हम सुन्नी सही लकीदा हैं, हमारे हाथों में गौसो ख्वाजा और इमाम अहमद रजा का दामन पाया जाता। और अगर कहीं नमाज का वक्त हो जाए आप जगह तलाशिए, वजू कर लीजिए, जल्दी से दो रकात नमाज मुसाफरत की हालत में पढ़ लीजिए, पेशानी को झुका दीजिए रब की बारगाह में और इस बात का इजहार कीजिए, मौला तूने अगर मुझे फ्लाइट से सफर करने की तौफीक बख्शी है तो इसमें मेरा क्या है, ये तो तेरा करम है। अगर तूने मुझे चलने के लिए पैर दिया है तो उस बेपैरा को देखे जिसके पास पैर नहीं है, मौला तेरा करम है कि मैं ट्रेन में पैर से चल के बैठ तो ले रहा हूं, मौला तेरा करम है कि मैं पैदल 2 किलोमीटर चल तो ले रहा हूं। नमाज का वक्त हो गया, पेशानी झुका करके बंदगी का इजहार कर दीजिए, रब की रहमत वहां भी आपको अपने शामियाने में लिए रहेगी और आप घर आराम से पहुंच जाएंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत से दुरूद भेजिए, सुबह शाम कम अज कम 11-11 बार अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह का विर्द कर लीजिए और नबी की बारगाह में सलातो सलाम पेश कर लीजिए। अगर आपने रसूल पाक की बारगाह में सलातो सलाम पेश किया और कहा सलातो सलाम अलैका या रसूल अल्लाह आप पर दुरूद सलाम हो, और मेरे मुस्तफा ने उधर से कह दिया वालेका सलाम, तुम पर भी सलामती हो, खुदा की कसम दुनिया एक तरफ हो जाएगी मगर सलामती आपके साथ रहेगी, इसलिए कि नबी की तरफ से सलामती का पैगाम आपके लिए होगा। इसलिए कसरत से दुरूद पाक पढ़िए और फिर मुआशरे में नेकियां बर्पा कीजिए, गाली गुलूज से दूर रहिए, झगड़ा टंटा से दूर रहिए, मुखालफत से दूर रहिए, हसद बुग्ज कीने से दूर रहिए। अगर कोई आगे बढ़ रहा है तो आप खुश होइए कि हमारा एक आदमी आगे बढ़ रहा, उसको पीछे खींचने की कोशिश न कीजिए बल्कि दुआ दीजिए कि अल्लाह इसे और तरक्की अता फरमाए। उसकी तरक्की कौम की तरक्की है, मुल्क की तरक्की है, वो तरक्की कर रहा है गोया हम तरक्की कर रहे, इसलिए कि हम सब एक हैं। और इस तरह से अगर हम जिंदगी गुजारेंगे तो इंशाल्लाह परेशानियों से दूर रहेंगे। कभी कभी मुश्किलात आती हैं मगर कुरान का ऐलान है इन्नल्लाह मअस्साबिरीन, घबराने की जरूरत नहीं है, रब की रहमत सब्र करने वालों के साथ है। अल्लाह तबारक व तआला हमें और आपको एक और नेक बनकर रहने की तौफीक अता फरमाए। वाखरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अस्सलाम।